प्रिय बंधुओं, नमस्कार। सभी दर्शकों से मेरा अनुरोध है कि कृपया हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स ज़रूर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको बहुत अच्छी वीडियो, आपके उपयोगी वीडियो मिलते रहेंगे। तो आज जो हम आपको जो क्रिया बताने जा रहे हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लोगों को खर्राटे आते हैं, कॉन्स्टिपेशन होता है, गैस बनती है, और एक छोटी सी 2 क्रियाओं के द्वारा आप इसको रोक सकते हैं। खर्राटे 7 दिन में ठीक होने लगते हैं, ठीक ही हो जाते हैं लगभग। एक रामबाण चीज है। तो पहला है श्वान श्वसन। श्वान मतलब डॉग को बोलते हैं, श्वसन मीन्स सांस लेने के। जब बहुत गर्मी होती है तो आपने देखा होगा कि डॉग जो है ना, जीभ को बाहर निकालता है और नम रखता है जीभ को, बीच बीच में नम करता जाता है, और फिर उससे जो है सांस लेता है। उससे टच होकर जो सांस जाती है वो नम सांस जाती है, जिससे हमारे लंग्स ड्राई नहीं होते हैं। और दूसरा जो होता है सिंह गर्जना, जिसमें हम जीभ को बाहर निकालते हैं और पेट से आवाज निकालते हैं। दोनों में पेट से ही आवाज आती है, पेट में ही कंपन होता है। इससे जितनी आते हैं आर्गन्स, जितने पेट के आर्गन्स हैं वो सब सही होते हैं। हार्ट, इन सब में मसाज होता है। वंडरफुल एक्सरसाइज। चलो हम इसको करके देखते हैं। तो सबसे पहले पद्मासन, वज्रासन या सुखासन में ऐसे बैठ करके, और उसके बाद में इस मुद्रा में आ जाएंगे। पेट को ढीला कर देंगे और इसके बाद में जीभ को बाहर निकालेंगे, नम जीभ होगी, और फिर श्वसन करेंगे पेट से। और जब जीभ सूख जाएगी तो इसको फिर स्लीवा से नम कर लेते हैं, फिर वही करते हैं। ऐसे 5 बार कम से कम करना है। और यहीं से दूसरा आसन शुरू होता है, सिंह गर्जना। तो इसमें क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे, जीभ को पूरा बाहर निकालेंगे और आंख को पूरा खोल देंगे, ऊपर की तरफ रखेंगे नजर को, पूरी जीभ खुली हुई। पेट से गुर्राना है और फिर दहाड़ना है। तो इस तरह से आप दहाड़ेंगे तो पेट का मसाज होगा, और हमारे थ्रोट्स जहाँ पे की स्वेलिंग है, बैक्टीरिया है, वायरस है, वो सब वहाँ से हटेंगे और स्वेलिंग कम हो जाएगी आपका। और फर्क ये पड़ेगा कि आपकी नींद सुखमय हो जाएगी और खर्राटे आने बंद हो जाएंगे। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें बताएंगे। इंतज़ार करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ गिव कमेंट्स। थैंक यू वेरी मच।